Hello students, today we are going to discuss about the various levels of the management in the organization in our first chapter. In an organization, large number of the people are employed. These people are placed at the different places to perform the various managerial functions. These people are provided various authorities as well as the responsibilities. Generally classifying these level of the management can be done into three main parts: the top level management, the middle level management, and the low level management. Therefore, there are the three levels of the management in an organization. Number one, top level management. Number two, middle level management. Or number third, the supervisor level management or the low level management, or we can say that the first line management. How? First of all, we will discuss about who are these people who consist of the various level of the management. The top level management. The top level management is the main and the powerful management of any organization. These people enjoy higher authority and the most powerful person of the organization. अगर हम top level management की बात करें तो किसी भी organization का top level management उस organization का सबसे ताकतवर, सबसे शक्तिशाली व्यक्ति होता है. Organization के सारे जो powers हैं इन्हीं के पास होते हैं, और organization को लंबे समय तक survive करना और organization की growth के लिए यही लोग जो हैं वो responsible होते हैं. These people are considered as the most powerful people of the organization. The success and the failure, किसी भी संस्था की सफलता और असफलता, the success and the failure of any organization depend upon them. They take the credit of the success of the organization and as well as they are responsible for the failure of the organization. It means किसी भी संस्था की सफलता के लिए यही जिम्मेवार हैं, किसी भी organization की असफलता का दायित्व भी इन्हीं लोगों के ऊपर आता है, क्योंकि organization का ये access point है, ये central point है, जिसके चारों तरफ एक organization जो है वो क्या करती है, चलती है और वो survive करती है. अगर हम बात करें कि middle level, top level management में कौन कौन आता है, तो सबसे पहले हम लोग discuss करें top level management. The top level management consists of the board of directors, यानी कि ये वो व्यक्ति होते हैं जिनको अपन BDO भी कह सकते हैं. ये व्यक्ति organization के board of directors होते हैं. Here may be the chairman, इनको आप chairman भी कह सकते हैं, इनको आप vice chairman भी कह सकते हैं, इनको आप president भी कह सकते हैं, इनको आप CEO, chief executive officer. ये सारे अलग अलग इन लोगों के नाम हैं, and these people consist of the top level management. In the organization, the principal and the administrator may be the part of the top level management. अगर एक organization में आप school में हैं, तो school के जो principals हैं, school का जो administrator है, वो इस category में और top level management की levels में आप उनको देख सकते हो. वो ज़्यादातर जो top level management है, उनके अलग अलग नाम हैं. Board of directors आपने सुना होगा, chairman हो सकते हैं, वाइस चेयरमैन हो सकते हैं, प्रेसिडेंट हो सकते हैं, या फिर सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स इनकी कैटेगरी में आते हैं. और मैंने जैसा आपको बताया कि दीज आर द मोस्ट पावरफुल पर्सन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. हर संस्था के ये सबसे शक्तिशाली ताकतवर व्यक्ति होते हैं. ऑर्गेनाइजेशन इनके ऊपर डिपेंड करता है. सर्वाइवल एंड द एग्जिस्टेंस एंड द ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन मेनली डिपेंड अपॉन दीज पीपल. एंड why they are the superior power, we will find out how they according to their functions. ये लोग superior हैं क्यों? क्योंकि इन लोगों के कार्य से ही इनको superior बनाया जाएगा. And these people enjoy the highest authority in an organization. सबसे ज़्यादा authority, power of taking decision
ऑक्सीजन इन लोगों के अंदर ही या इनके हाथों में लाइज करती है। अब इनकी बात करते हैं इनके ब्रेन फंक्शंस क्या है, व्हाट आर द ब्रेन फंक्शंस ऑफ टॉप लेवल मैनेजमेंट, यानी कि टॉप लेवल मैनेजमेंट के क्या क्या काम है और इन कामों से ही हम डिसाइड करेंगे कि ये सबसे पावरफुल है। सबसे पहला काम है दे फॉर्मूलेट ऑब्जेक्टिव्स एंड गोल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ये वो व्यक्ति हैं जो हर संस्था के उद्देश्य क्या होंगे, उनका गोल क्या होगा, उनका टारगेट क्या होगा, उनका एंड पॉइंट क्या होगा, उनका फॉर्मेशन इन्हीं के द्वारा किया जाता है। और जैसा कि हमने पढ़ा है वी हैव गॉन थ्रू दैट एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज एस्टैब्लिश्ड टू अचीव सम और अदर टाइप ऑफ द गोल, हर संस्था किसी न किसी गोल या ऑब्जेक्टिव के लिए एस्टैब्लिश होती है। टॉप मैनेजमेंट डिसाइड करता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, उस ऑर्गेनाइजेशन का गोल क्या है, यही गोल और ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशंस में वेरियस एक्टिविटीज की जाती है। द टॉप लेवल मैनेजमेंट डिसाइड द गोल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड ऑल द अदर एक्टिविटीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, वेदर इट इज परचेजिंग, वेदर इट इज अ मार्केटिंग, वेदर इट इज अ प्रोडक्शन, एवरी एक्टिविटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज डायरेक्टेड टूवर्ड द अचीविंग द गोल, और वो सारी एक्टिविटीज डायरेक्टेड होती है इसकी तरफ गोल को अचीव करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल एंड ऑन टॉप लेवल मैनेजमेंट मेड अ गोल दैट दे हैव टू इंक्रीज देयर प्रॉफिट बाय 10% दिस ईयर, हमने गोल बना दिया है कि अब हमें इस बार हमारा जो गोल रहेगा कि हमें हमारे प्रॉफिट को 10% बढ़ाना है। This is the goal of the organization. And now all the activities of the organization will be derived or will be determined toward achieving this goal, that is to increase the 10% profit. So, सबसे पहला काम management का, top level management का, organization के लिए उद्देश्य का निर्धारण करना, organization के targets का निर्धारण करना, और जैसे ही ऑर्गेनाइजेशन का टॉप लेवल मैनेजमेंट टारगेट निर्धारित कर देता है, उद्देश्य निर्धारित कर देता है, ऑर्गेनाइजेशन की सारी एक्टिविटीज उस गोल या टारगेट को कंप्लीट करने में लग जाती है। तो सबसे पहला गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन हमने डिसाइड किया कि ऑर्गेनाइजेशन का पहला गोल है, नहीं ऑर्गेनाइजेशन का गोल 10% प्रॉफिट को अचीव करना है। क्या ये 10% प्रॉफिट को अचीव करने के लिए हमारे पास में कोई मैजिक स्टिक है, नहीं कि हमने घुमाया और हमारा प्रॉफिट दिए जादू की छड़ी घुमाई और हमने हमारे प्रॉफिट को अचीव कर लिया, नहीं उस टारगेट को अचीव करने के लिए देयर आर टू बी द प्लान्स एंड द पॉलिसीज, ठीक है ना, उस टारगेट को अचीव करने के लिए प्लान्स बनाए जाएंगे, उस टारगेट को अचीव करने के लिए पॉलिसीज का निर्माण किया जाएगा। वो टारगेट कैसे अचीव होगा, योजनाएं बनाई जाएगी, हाउ मच टू बी प्रोड्यूस, व्हेन टू बी प्रोड्यूस, वेयर टू बी प्रोड्यूस, हु विल बी डूइंग व्हाट टाइप ऑफ द वर्क, कौन कितना काम करेगा, व्हाट विल बी द स्टैंडर्ड ऑफ द वर्क, हाउ टू कंपेयर द एक्चुअल परफॉर्मेंस विद द स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस एंड ऑल दैट इज टू बी मेड अकॉर्डिंग टू द प्लान, कि हम कितना प्रोड्यूस करेंगे कि हमारा प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा, व्हाट विल बी द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, हाउ मच विल बी द क्वांटिटी ऑफ द प्रोडक्ट, हु विल बी परफॉर्मिंग व्हाट टाइप ऑफ द वर्क, ऑल दैट इज टू बी प्लान। ये सारी प्लान्स बनाने का काम, इन सारी योजनाओं को बनाने का काम भी टॉप लेवल मैनेजमेंट के द्वारा किया जाएगा कि उस गोल को कैसे किस तरीके से अचीव किया जाए, योजना क्या रहेगी। फॉर एग्जाम्पल यू हैव फॉर्मुलेटेड अ गोल दैट यू हैव टू अचीव 95% इन योर बोर्ड अपकमिंग एग्जाम, आपको 95% अपने बोर्ड एग्जाम में प्राप्त करने हैं, ये आपका अचीवमेंट, ये आपका गोल है, क्या आप इस गोल को ऑटोमेटिकली अपने आप ही अचीव कर पाओगे कि बैठे रहोगे और आपका 95% बोर्ड में एग्जाम में 95% द मार्क्स यू विल गेट, नो ऐसा नहीं होगा, अंटिल एंड अनलेस यू विल मेक अ प्लान एंड द पॉलिसी
policies, that what you will be doing in future, what activities you are will be performing in the future to achieve that 95% goal. Ab aap plan banaoge, I will regularly study 5 hours in a day, main regular 5 ghante study karunga, I will make the regular notes, I will revise my these chapters in these days. In dino mein hum itne chapters ko revise karenge. Ye sare kya hai? These are your plans and the policies to achieve that organizational goal. In the same way, the management fixes the goal of the organization, and after fixing the goal of the organization, how to achieve that goal, they need the plans and the policy. Third, then the work of the management is assigning the duties to the or the job to the middle level management. इनका तीसरा काम मिडिल लेवल मैनेजमेंट. मिडिल लेवल मैनेजमेंट इनसे लोअर लेवल के मैनेजर होते हैं, यानी कि इनके पास में टॉप लेवल मैनेजमेंट से कम अथॉरिटी होती है, और ज्यादातर मिडिल लेवल मैनेजमेंट डिपार्टमेंट्स हेड होते हैं. एक ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग डिपार्टमेंट्स में डिवाइड होती है, बिकॉज द कंपनी इज अ लार्ज इन नंबर और ऑर्गेनाइजेशन इज लार्ज इन साइज, देयर आर वेरियस डिपार्टमेंट. फॉर एग्जांपल, परचेसिंग डिपार्टमेंट, अकाउंट डिपार्टमेंट, ह्यूमन एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, मार्केटिंग डिपार्टमेंट, दीज आर द वेरियस डिपार्टमेंट्स इन द ऑर्गेनाइजेशन. द हेड ऑफ दीज डिपार्टमेंट्स आर known as the departmental manager, and these departmental managers consist of the middle level manager. Yani ki har organization alag alag vibhagon mein ye, there may be a subdivision of that, there may be a department, divisions and sections. हर ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग डिपार्टमेंट है. डिपार्टमेंट्स को भी हम डिवीजंस में डिवाइड कर सकते हैं, और डिवीजंस को भी हम सेक्शंस में डिवाइड कर सकते हैं, वो अलग पार्ट है. लेकिन ज़्यादातर ये डिपार्टमेंट्स के जो हेड होते हैं, उन हेड को हम डिपार्टमेंटल हेड या परचेजिंग मैनेजर बोल सकते हैं. अकाउंट का है तो अकाउंट मैनेजर हो सकता है, एचआरडी है तो एचआरडी मैनेजर हो सकता है. तो ज़्यादातर ये अपनी ऑर्गेनाइजेशंस के, या अपने नॉट ऑर्गेनाइजेशन, अपने डिपार्टमेंट्स के हेड होते हैं. टॉप लेवल मैनेजमेंट का काम इन लोगों को इनके काम डिस्ट्रीब्यूट करना है कि आप क्या काम करेंगे, और अलग अलग डिपार्टमेंट के हेड कौन होंगे, इसका भी डिसीजन लिया जाएगा इसके द्वारा टॉप लेवल मैनेजमेंट. फॉर एग्जाम्पल, ये परचेजिंग डिपार्टमेंट है, ये प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, ये अकाउंट डिपार्टमेंट है, ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट है. दीज आर द वेरियस डिपार्टमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. टॉप लेवल डिसाइड करेगा. परचेसिंग डिपार्टमेंट का मैनेजर जो है, ई बी डी गणेश, मोहन, सोहन एंड गजर, यानी कि ये कौन है, ये अलग अलग डिपार्टमेंट्स है. टॉप लेवल मैनेजमेंट डिसाइड करेगा कि यहाँ परचेसिंग डिपार्टमेंट का मैनेजर रमेश होगा, प्रोटेक्शन का मोहन होगा, अकाउंट का सोहन होगा, और मार्केटिंग का रजत होगा. जैसे टॉप लेवल मैनेजमेंट ने आपकी जो सब्जेक्ट्स है 12th के, उनको भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दिया. बिजनेस मैनेजमेंट इट विल बी टॉट बाय नरेश सर, साधु सर विल बी टीचिंग अकाउंट, हिंदी मैम विल बी, हिंदी सर विल बी टीचिंग हिंदी, इंग्लिश मैम विल बी टीचिंग इंग्लिश, एंड सो ऑन. व्हाट दे हैव डन, दे हैव असाइन द ड्यूटीज टू द डिफरेंट डिपार्टमेंट मैनेजर. यानी कि टॉप लेवल मैनेजमेंट और दूसरे लेवल के जो मिडिल लेवल मैनेजमेंट है, उन मिडिल लेवल मैनेजमेंट को उनके काम सौंपते हैं, उन्हें क्या करना है, कौन उनका हेड रहेगा, और उनके क्या क्या काम होंगे, ये काम मिडिल लेवल मैनेजमेंट को जो है वो टॉप लेवल मैनेजमेंट सौंपता है. तो तीसरा जो काम है, द टॉप लेवल मैनेजमेंट असाइन द जॉब्स टू द मिडिल लेवल मैनेजमेंट. बिल्कुल सिंपल सीधा सा, द टॉप लेवल मैनेजमेंट असाइन द जॉब टू द मिडिल लेवल मैनेजमेंट. दिस इज द थर्ड वर्क ऑफ द टॉप लेवल मैनेजमेंट. फोर्थ जो लेवल ऑफ मैनेजमेंट का है, मेक अवेलेबल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स एंड फाइनेंस. यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो रिसोर्सेस चाहिए,
because in every organization the some or other type of the resources are required. Her organization mein kuch na kuch sansadhanon ki fixed assets ki zarurat hoti hai aur iske alawa finance money ki zarurat hoti hai. Fixed assets mein har organization mein building ki zarurat hogi, machinery ki zarurat hogi, plants ki zarurat hogi, furniture ki zarurat hogi. Ye sare jo fixed assets hain iske alawa jo kya naam hai working capital hai ya working assets hai jaise raw material hai, in sari cheezon ko avail karne ka kaam aur available karwane ka kaam bhi top level management ke dwara kiya jata hai. Aap dekhiye is school ke andar whatever the things are being there, jo bhi cheeze aap dekhte ho, bhalai wo school ki building ho, ye fan ho sakta hai, blackboard ho sakta hai, ye table ho sakta hai, everything that is to be made available by the top level management. Yani ki top level management har organization mein jo bhi resources chahiye unko wo arrange karta hai. Ye sare main to nahi leke aaya, lekin ha inko top level management ne mere liye पढ़ाने के लिए अवेलेबल करवाया. इसके अलावा टॉप लेवल मैनेजमेंट का काम ऑर्गेनाइजेशन के लिए फाइनेंशियल जो व्यवस्था है वो भी करना है, नीड ऑफ द मनी वो भी फुलफिल करने का काम टॉप लेवल मैनेजमेंट के द्वारा किया जाएगा. और वो किस लिए? टू पे द सैलरी टू द एम्प्लॉय, पे द रेंट टू द बिल्डिंग ओनर, पे द टैक्सेस टू द गवर्नमेंट, पे द मनी टू द सप्लायर. ऑल दीज आर the requirement of the finance and all these are made available by the top level management to perform the day-to-day activity. Day-to-day activity को perform करने के लिए top level management जो है वो ये सारे fixed assets, working capital या फिर आपके जो है वो finance, तीनों चीजों की व्यवस्था top level management के द्वारा की जाती है. और last इसका function जो है वो यही हो सकता है, it has a liaising with the outside world, liaising with the external world. External world का मतलब क्या हो गया? Organization के बाहर के लोगों के साथ में communicate करना. The top level management is always connected with the external world, बाहरी जो world है, यानी कि organization के बाहर जो भी है उन लोगों के साथ में कम्युनिकेट करना. भलाई वो गवर्नमेंट है तो आप एक ऑर्गेनाइजेशन में पियोन हो गया, सुपरवाइजर हो गया, या परचेजिंग मैनेजर बाहर के लोगों से बातचीत नहीं कर सकता है. वो काम करने का काम जो है वो इसका टॉप लेवल मैनेजमेंट का होगा. गवर्नमेंट से बातचीत करनी है तो टॉप लेवल मैनेजमेंट विल डू. सप्लायर से बात करनी है, टॉप लेवल मैनेजमेंट जो है वो उनके साथ में बात करेगा. मीडिया से अगर कोई भी बात करनी है तो वो सारा काम जो है वो टॉप लेवल मैनेजमेंट के द्वारा किया जाता है. अगर आपने स्कूल में देखिए, इफ द पेरेंट्स कम, फर्स्ट ऑफ ऑल दे हैव टू मीट टू द टॉप लेवल मैनेजमेंट, दैट इज द प्रिंसिपल और द एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर, नॉट टू द टीचर. वो टीचर से डायरेक्टली नहीं मिल सकते हैं. और अगर आपके फॉर्म्स को भरना है, रिजल्ट्स के बारे में पता करना है, तो टीचर नहीं करेगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट अजमेर बोर्ड से है या एजुकेशन डिपार्टमेंट से है, बुक सप्लायर से है, ड्रेस सप्लायर्स है, टैक्सी पर्सन है. ऑल दीज पीपल, दीज आर द आउटसाइड वर्ल्ड एंड दे आर इन द कॉन्टैक्ट विद द टॉप लेवल मैनेजमेंट. इन सारे लोगों का कनेक्शन और इनका कम्युनिकेशन टॉप लेवल मैनेजमेंट तक होता है. मिडिल लेवल मैनेजमेंट या लो लेवल मैनेजमेंट का कोई रोल नहीं होता है. तो गवर्नमेंट से बात करनी है, पॉलिटिकल पार्टी से बात करनी है, सप्लायर से बात करनी है, मीडिया से बात करनी है, या फिर कॉम्पिटिटर से बातचीत करना है. प्रतिस्पर्धात्मक जो कॉम्पिटिटर होते हैं कि भाई तू 10 रुपये में ये चीज़ बेच रहा है, हमारे लिए तो 11 में आ रहा है, मार्केट में हम 12 रुपये रखते हैं तो तेरा भी फायदा मेरा भी फायदा. तो ये कॉम्पिटिटर से भी अगर बात करनी है, इट इज ऑलवेज डन बाय द टॉप लेवल मैनेजमेंट. In our next video, we will discuss about the various functions of the middle level management. Thank you.